एक गांव में एक चालाक चूहा और भूखी बिल्ली रहते थे। बिल्ली रोज चूहे को पकड़ने की कोशिश करती, पर चूहा तेज और बुद्धिमान था। एक दिन बिल्ली ने चूहे को धोखे से दोस्ती का प्रस्ताव दिया। चूहे ने मुस्कुराकर कहा, दोस्ती मीठी लगती है, पर तुम्हारी आंखों में भूख दिख रही है। बिल्ली गुस्से से कूदी, लेकिन चूहा पहले से तैयार था और पास के बिल में भाग गया। बिल्ली खाली रह गई और चूहा हंसते हुए बोला, चालाकी से ज्यादा अक्ल काम आती है। इस तरह चूहे ने अपनी बुद्धि से खुद को बचा लिया।